सपा बसपा के इस गढ़ में भारतीय जनता पार्टी लालगंज के नवनिर्वाचित जिला महामंत्री सूरज प्रकाश श्रीवास्तव ने भंवरनाथ मंदिर में दर्शन करने के बाद जोरदार शक्ति प्रदर्शन किया। इस दौरान वाहनों का लंबा काफिला पूरे शहर में भ्रमण किया, जहां ब्रह्मस्थान, सिविली कॉलेज, पुरानी कोतवाली चौक, सिविल लाइन व कलेक्ट्रेट चौराहे पर उनके समर्थकों ने जोरदार स्वागत किया। इसी दौरान अधिवक्ता विद्याधर श्रीवास्तव के साथ कई अधिवक्ताओं ने अपना आशीर्वाद दिया। सुखदेव पहलवान स्टेडियम पर सिविली कॉलेज के छात्र नेता समर प्रताप सिंह के नेतृत्व में सिविली कॉलेज के सामने छात्र नेता सुनील मिश्रा, महामंत्री विवेक सिंह के, पुरानी कोतवाली पर भाजपा कार्यकर्ता कुशल सिंह गौतम, विनायक सिंह सरदार के, चौक पर मयंक श्रीवास्तव के तथा कलेक्ट्रेट चौराहे पर अधिवक्ता विद्याधर श्रीवास्तव के नेतृत्व में सैकड़ों समर्थकों ने उनका स्वागत कर उनका उत्साह बढ़ाया। स्वागत से खुश जिला महामंत्री सूरज श्रीवास्तव ने कहा कि पार्टी ने जो उनके कंधे पर जिम्मेदारी दी है उसका वह निर्वहन करेंगे। पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाना उनकी जिम्मेदारी है। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी के नवनियुक्त जिला पदाधिकारियों का स्वागत समारोह पार्टी कार्यालय पर हुआ, जिसकी अध्यक्षता भाजपा लालगंज जिला अध्यक्ष ऋषिकांत राय ने किया। बतौर मुख्य अतिथि पूर्वांचल विकास बोर्ड के उपाध्यक्ष नरेंद्र सिंह, विशिष्ट अतिथि क्षेत्रीय महामंत्री भाजपा गोरखपुर क्षेत्र सहजानंद राय रहे। मुख्य अतिथि ने सभी पदाधिकारियों को माल्यार्पण कर अंग वस्त्रम भेंट कर सम्मानित किया और कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लालगंज के पदाधिकारी पार्टी की नीतियों को जन जन तक पहुंचाने का कार्य करेंगे। उन्होंने उम्मीद जताई कि यह युवा टीम आगामी चुनाव में पार्टी को विजय से दिलाने का काम करेगी। कहा कि टीम सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के फार्मूले पर कार्य कर भाजपा को प्रत्येक बूथ तक मजबूत करेगी। का एक सम्मान समारोह आयोजित था, उसमें हम सब लोग उपस्थित थे और पदाधिकारियों को ये उनका सम्मान किया गया और उनके माध्यम से लालगंज जिले की 5 विधानसभाओं को जीतने का लक्ष्य बनाया गया और उस दिशा में भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ेगी और 2022 में 5 ही विधानसभाओं पर लालगंज जिले की भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलेगा। इसी नाते ये प्रथम बैठक थी सम्मान समारोह के रूप में। क्या दायित्व दिया गया, क्या कार्य लोग करेंगे अपने क्षेत्र? उस विधानसभा में पार्टी को मजबूत करेंगे, गांव-गांव तक पार्टी को पहुंचाएंगे, शासन की जो नीतियां हैं उनको गांव-गांव तक, आम जनता तक पहुंचाएंगे और उनको पार्टी से जोड़ेंगे, जिससे आगे आने वाले चुनाव में वो सब पार्टी के पक्ष में मतदान करें। बतौर विशिष्ट अतिथि गोरखपुर क्षेत्र के क्षेत्रीय मंत्री सहजानंद राय ने कहा कि भाजपा अनुशासित पार्टी है। सभी नवनियुक्त पदाधिकारी पार्टी की रीति और नीति के अनुसार कार्य करते हुए मंडल, सेक्टर व बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं को साथ लेकर सरकार की योजनाओं से लोगों को जोड़कर लाभान्वित कराने का काम करेंगे। इस मौके पर पूर्व सांसद नीलम सोनकर, जिला अध्यक्ष भाजपा आजमगढ़ ध्रुव कुमार सिंह सहित पार्टी के अनेक कार्यकर्ता मौजूद थे। सम्मानित होने वालों में लालगंज लोकसभा की जिला कार्यकारिणी में मुख्य अतिथि ने बतौर जिला उपाध्यक्ष पर फूलचंद भारती, शेर बहादुर सिंह, रामनयन सिंह, हनुमंत प्रसाद सिंह, योगेंद्र रायचंद्र जी तिवारी, जितेंद्र सिंह और गुड्डू, जिला महामंत्री सूरज प्रकाश श्रीवास्तव, श्रीमती सीता चौहान, जयप्रकाश जायसवाल, हरीश तिवारी, जिला मंत्री पद पर सुनील सिंह उर्फ डब्बू, संतोष गौड़, प्रमोद राय, डॉक्टर शैलेंद्र यादव, राम स्वार्थ राजभर, अभिषेक सिंह बाबी, दिलीप सिंह बघेल, संचिता श्री चौहान, श्री जिला कोषाध्यक्ष पद पर दिनेश जायसवाल को सम्मानित किया गया।